वेलकम। हम आए थे अभी हीरो के शोरूम में सर्विस करने भाई के साथ। टाइम इतना लगा रहे बताओ, 4 घंटा ले रहे हैं, इसलिए हमने सोचा कुछ बाइकों का वीडियो बनाना। हाँ तो गाइस देख सकते हैं हमारे पास है अभी पहाड़ों की रानी जिसे बोलते हैं एक्सपल्स 4V। गाइस लुक चेक करें। मैं तो गाइस देखते ही फेमस हो गया, फैन हो गया इस बाइक का। इतने बड़े बड़े टायर। गाइस मीटर चेक करो। बैक लुक, साइलेंसर भाई भी देख रहा है, बहुत शौकीन से। Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. गाइस बाइक सर्विस सेंटर पे है और हम दो भाई अभी चाय पीने आए, यहाँ पे आए कैंटीन पे। आज 2023 का आखिरी दिन है, कल से 2024, हम 2023 का चाय पी रहे हैं आज। ठंड लग रही है बहुत। एजेंसी वाले बोल रहे थे 4 बजे के करीब सर्विस होगा और हम तब तक ऐसे ही बैठे रहेंगे, इसलिए सोचा कि टाइम पास करके आते थोड़ा बहुत घूमने चले आए। भाई का फेवरेट दुकान ही है, रोज डॉक्टरी करने जाता है, यहीं से चाय पीता है। आज मुझे भी लाया चाय का चस्का। गाइस चाय वाय पी लिया हमने, अभी चल रहे शोरूम के अंदर। क्या हो रहा है यहाँ पे? उससे बड़ा रोड क्रॉस कर लिया। अब है हम राणा फार्म के सामने। राणा फार्म कोई नहीं है, अलोन जिंदगी, हम और हमारा भाई महादेव अपने पुत्र के साथ बैठे हुए हैं ऊपर। देखिए अपने पुत्र के साथ, जिसे हम गणपति बापा से बुलाए जाते हैं। गाइस हम आ गए अभी शोरूम के अंदर। बाइक हमारा पता नहीं कहाँ पे खड़ा करके रखा है, इन्होंने फेंक दिया होगा शायद नाली वाली में। अभी उठा के सर्विस करके लाएंगे। ये हीरो का शोरूम है। आज संडे है ना, इसलिए बहुत भीड़ है यहाँ पे। गाइस लोग बाइक में हेलमेट नहीं लगाते और हमारा भाई साहब पैदल हेलमेट चलते हैं। ऐसे होते हैं, इंडिया बदल रहा है। गाइस ये है वॉशिंग सेंटर। यहाँ पे तो हमारा बाइक है, हमारा वाला बाइक कहाँ है? नहीं है, ये 28 है, वो न्यू बाइक है। हमारा बाइक शायद गैरेज में है। आजा देखो, हम नीचे जा रहे हैं अभी पहाड़ों से। हाँ
इधर इंश्योरेंस होता है बाइक का, ठोका हुआ गाड़ी। इधर है सर्विस सेंटर। कौन सा है? यहाँ पर भी नहीं है हमारा बाइक। मेरा चालू होगा सर्विस हो रहा है। गाइस यहाँ पर बाइक सर्विस होते हैं। ये रहा हमारा बाइक। भाई देखो कितने गौर से देख रहे हैं अपने बाइक को। 25 नंबर है बाइक का। ये रहा गाइस हमारा बाइक। देखो गाइस ये लोग सर्विस कर रहे हैं बाइकों को। सब हीरो को बाइक यहाँ पे आते हैं। सबसे ज़्यादा स्प्लेंडर है। हमारे धंधे के उसूलों के खिलाफ सर्विस हो रहा बाइक। सर्विस होने के बाद मिलते हैं। फाइनली गाइस हमारा बाइक सर्विस पे आ गया है। देखो मैकेनिक काम कर रहे हैं। बहुत टाइम लगा दिया हमारे बाइक को सर्विस करते करते। अभी जाके स्टार्ट हुआ है हमारा बाइक का सर्विस। मिलते हैं गाइस सर्विस के बाद। तब तक बने रहो ब्लॉग पे। फाइनली हमारी बाइक आ चुकी है सर्विस होके। ये देखो यहाँ पे अंकल जी रशीद वगैरह जमा कर रहे हैं। अरे अंकल जी चाय दे दो पहले। चलो हमारे धन्ना को लेके हम चले अभी हॉस्पिटल। अब चलते हैं हम हॉस्पिटल। चला अस्पताल। बाइक को स्टार्ट कर। और गाइस ये देखो आ गया हमारे धन्ना को लेकर हमारे बड़े भाई। कैसा है? लाइक तो बनता है। और देखो तो दोस्तों हमारा सर्विस हो चुकी है। अब तो घर जाने की तैयारी हो रही है। ठंड लग रही है गाइस बहुत है। कांप रहे पूरे शरीर। यह सेंट मैरीज कॉलेज स्कूल। तो गाइस मिलते हैं अभी दूसरे ब्लॉग पे। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत बाय। और आप इस ब्लॉग को सब्सक्राइब लाइक और शेयर जरूर करें। तो बताना कैसा लगा है। ओके बाय। ध्यान से लाइक करना और सब्सक्राइब करना गाइस। चलो थैंक यू।